तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब भाई? होप आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हो टेक्निकल सुमित। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे OPPO Reno 2F की। और दोस्तों, करेंगे अपन इस मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग एंड दोस्तों करेंगे अपन इस मोबाइल फ़ोन के फीचर के बारे में बात। तो दोस्तों, करते हैं वीडियो स्टार्ट करने के पहले जो भी चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी का बटन भी दबा लें। उससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। और दोस्तों, इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस की बात करते हैं दोस्तों, मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो दोस्तों, करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो दोस्तों, ये है अपना OPPO Reno 2F का बॉक्स जो दिखता है कुछ ऐसा। दोस्तों, ऊपर लिखा हुआ मिलता है अपन को OPPO Reno 2F गेम रोम हाईलाइट एंड दोस्तों कुछ फीचर हाईलाइट देखने के लिए मिल जाते हैं ऊपर। एंड दोस्तों, इसको स्लाइड अप करके अपन हटाते हैं। एंड दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ मिलता है अपन को OPPO Reno 2F। तो दोस्तों, इसको हटाते हैं अपन स्लाइड अप करके। तो दोस्तों, इसको हटाते ही अपन को साइड में लिखा हुआ मिलता है अपन को OPPO। इधर भी सेम चीज़ देखने के लिए मिल जाती है। एंड दोस्तों, कुछ ऐसा दिखता है अपन को बड़ा सा बॉक्स देखने के लिए इस मोबाइल फ़ोन का, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों, करते हैं बॉक्स को ओपन। तो दोस्तों, बॉक्स को ओपन करते हैं, ऊपर रखा मिलता है अपन को पतला सा एक स्लिप, जिसके अंदर देखने के लिए मिलती है अपन को यूजर गाइड एंड दोस्तों मिलती है वारंटी कार्ड जो दिखता है कुछ ऐसे। तो दोस्तों, इसको रख के आगे की बात करते हैं। तो दोस्तों, रखा मिलता है अपना मोबाइल फ़ोन एक रैप के अंदर जो दिखता है कुछ ऐसा। तो दोस्तों, इसको साइड में रख के आगे की बात करते हैं। तो दोस्तों, इसको हटाते हैं, नीचे देखने के लिए मिलती है अपन को चार्जिंग केबल। दोस्तों, ये मिलती है अपन को हाई क्वालिटी की चार्जिंग केबल देखने के लिए। दोस्तों, इसके नीचे देखने के लिए मिलती है अपन को सिम इजेक्टर पिन जो दिखती है कुछ ऐसी, आप देख सकते हो। एंड दोस्तों, इसके बाद में देखने के लिए मिलता है अपन को मोबाइल कवर। दोस्तों, मोबाइल कवर की बात करते हैं। दोस्तों, ये मिलता है अपन को हाई क्वालिटी का लेदर मोबाइल कवर। तो दोस्तों, इस मोबाइल कवर की बात करते हैं तो काफ़ी शानदार मोबाइल कवर देखने के लिए मिल जाता है अपन को इस मोबाइल फ़ोन के साथ में। तो दोस्तों, ओप्पो का ये पहला फ़ोन था जिसके अंदर मिलता है अपन को लेदर फिनिश मोबाइल कवर। तो दोस्तों, इसको साइड में रख के आगे की बात करते हैं। तो दोस्तों, देखने के लिए मिलता है चार्जिंग एडाप्टर। दोस्तों, चार्जिंग एडाप्टर की बात करते हैं तो दोस्तों, ये मिलता है VOOC 3.0 चार्जिंग एडाप्टर। और दोस्तों, इसके बाद में देखने के लिए मिलता है अपन को एयरफोन्स जो दिखती है कुछ ऐसी। तो दोस्तों, ये मिलती है अपन को एक छोटी सी डिब्बी के अंदर देखने के लिए एयरफोन्स, आप देख सकते हो। तो दोस्तों, कुछ ऐसी दिखती है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन की एयरफोन्स देखने के लिए हार्ड कवर में। तो दोस्तों, इसको रख के बात करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की। तो दोस्तों, इन सबको साइड में रख के निकालते हैं अपने मोबाइल फ़ोन को रैप से बाहर। तो दोस्तों, मोबाइल को रैप से बाहर निकालते हैं, कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन का वाइट कलर, आप देख सकते हो। एंड दोस्तों, ये कुछ ऐसा दिखता है अपना मोबाइल फ़ोन वाइट कलर में। बैक में से देखने के लिए मिल जाता है ग्लास बॉडी के अंदर। एंड दोस्तों, इस मोबाइल फ़ोन के कैमरे हैं जो भी ग्लासी बॉडी के अंदर हैं। तो दोस्तों, कुछ ऐसा दिखता है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन का बैक में से देखने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन का सेटअप। एंड दोस्तों, साइड की बात करते हैं तो साइड में मिलता है पावर ऑन ऑफ बटन। एंड दोस्तों, मिलती है सिम ट्रे देखने के लिए। एंड दोस्तों, लेफ्ट साइड की बात करते हैं तो लेफ्ट साइड में मिलता है वॉल्यूम रॉकर। एंड दोस्तों, ऊपर की बात करते हैं तो ऊपर मिलता है अपन को पॉपअप कैमरा देखने के लिए, सेकेंडरी माइक्रोफोन देखने के लिए। एंड दोस्तों, नीचे की बात करते हैं तो नीचे मिलता है अपन को 3.5 mm ऑडियो जैक, माइक्रोफोन, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, लाउड स्पीकर। तो दोस्तों, कुछ ऐसा मिलता है अपन को अपना मोबाइल फ़ोन देखने के लिए। तो दोस्तों, करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑन। तो दोस्तों, स्विच ऑन इंटरफेस दिखता है कुछ ऐसा, ओप्पो पावर बाय एंड्रॉयड। तो दोस्तों, जब तक अपना मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन होता है, अगर आपको हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो पसंद आती है तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह की अनबॉक्सिंग मोबाइल वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। तो दोस्तों, करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की। तो दोस्तों, हो गया है अपना मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन। तो दोस्तों, कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले इंटरफेस, आप देख सकते हो।
एंड दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन की फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें देखने के लिए मिलता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। तो दोस्तों करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के डिस्प्ले की बात। तो दोस्तों ये देखने के लिए मिलता है अपन को 6.51 इंच की डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है। एंड दोस्तों ये मिलती है अपन को 396 ppi AMOLED डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। एंड दोस्तों प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विद 5 की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाती है। तो दोस्तों कुछ ऐसी देखने के लिए मिलती है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले। अब दोस्तों बात करते हैं अपन अपने मोबाइल फ़ोन के बैटरी परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों ये देखने के लिए मिलती है अपन को 4000 mAh की बैटरी। एंड दोस्तों मिलती है लिपोलीमर बैटरी देखने के लिए। एंड दोस्तों मिलते हैं चार्जिंग टाइम की बात करते हैं दोस्तों ये मिलता है VOOC 3.0 चार्जर के साथ में। एंड दोस्तों चार्जिंग टाइम की बात करते हैं तो ये कर देता है 30 मिनट के अंदर 51% बैटरी चार्जिंग। तो दोस्तों कुछ ऐसी दिखती है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन की बैटरी परफॉर्मेंस देखने के लिए। अब दोस्तों बात करते हैं अपन अपने मोबाइल फ़ोन की गेमिंग परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों देखने के लिए मिल जाता है अपन को MediaTek Helio P70 का प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों ये मिलता है अपन को देखने के लिए 6 GB की रैम के साथ में। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है अपन को इस मोबाइल फ़ोन के साथ में। अब दोस्तों कैमरास की बात करते हैं तो दोस्तों बैक में देखने के लिए मिलते हैं 4 कैमरा सेटअप। एंड दोस्तों फर्स्ट कैमरा देखने के लिए मिलता है अपन को 48 मेगापिक्सल का, सेकंड कैमरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का एंड 2 मेगापिक्सल के मिलते हैं 2 कैमरे LED प्लस के साथ में। एंड दोस्तों सेल्फी कैमरे की बात करते हैं दोस्तों ये मिलता है पॉपअप सेल्फी कैमरा देखने के लिए। अब दोस्तों बात करते हैं कैमरा एपीयू की। तो दोस्तों फर्स्ट देखने के लिए मिल जाता है वीडियो मोड। एंड दोस्तों वीडियो मोड के अंदर कर सकते हैं अपन अपने मोबाइल फ़ोन में 10x तक की जूमिंग। एंड दोस्तों इसके बाद में देखने के लिए मिलता है फ़ोटो मोड। दोस्तों फ़ोटो मोड के बाद मिलता है पोर्ट्रेट मोड देखने के लिए। दोस्तों पोर्ट्रेट मोड के बुक इफेक्ट को कर सकते हैं अपन अपने हिसाब से कस्टमाइज। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। एंड दोस्तों 3 लाइन्स की बात करते हैं तो इनमें देखने के लिए मिलता है नाइट मोड, पेनोरामा, एक्सपर्ट, टाइम लेंस, स्लो मोशन। एंड दोस्तों मिलता है कुछ ऐसे देखने के लिए। तो दोस्तों कुछ ऐसे दिखता है अपन को इस मोबाइल फ़ोन के कैमरा ऐप व्यू जो कि मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों लास्ट में अपन बात करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के कवर व्यू की। तो दोस्तों मैं लगा के बता देता हूँ अपना लेदर कवर दिखता है मोबाइल अंदर कैसा। तो दोस्तों कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है अपन को लेदर फिनिश में अपना मोबाइल कवर देखने के लिए। एंड दोस्तों कवर के पीछे लिखा हुआ मिलता है अपन को OPPO जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ देखने के लिए मिल जाती है, कंपनी की ब्रांडिंग। एंड दोस्तों कुछ ऐसा मिलता है अपन को डिस्प्ले देखने के लिए, पॉपअप कैमरे की जगह छूटी हुई है कवर के अंदर। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल जाता है सेफ्टी केस। एंड दोस्तों बात करते हैं अपन लास्ट में अपने मोबाइल फ़ोन के वेट की। तो दोस्तों ये देखने के लिए मिलता है अपन को 195 ग्राम्स का वेट देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखता है अपन को अपने मोबाइल फ़ोन का वेट देखने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटी का बटन भी दबा लेना। उससे आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। और दोस्तों इसी तरह की मोबाइल अनबॉक्सिंग वीडियोस चैनल पे मिलती रहती है। एंड दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस की बात करते हैं दोस्तों मैं प्राइस डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो दोस्तों आप वहां से जाके इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस देख सकते हो। एंड दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन के 2021 के अंदर भी ले सकते हैं अपन इस मोबाइल फ़ोन को। ये काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिल जाता है अपन को मोबाइल फ़ोन AMOLED डिस्प्ले के साथ में, फास्ट चार्जिंग के साथ में। एंड दोस्तों लुकिंग की बात करते हैं तो लुकिंग वाइज भी काफ़ी शानदार देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं और किसी दिन और वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।